पैड टूल्स को कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में सिंपल स्टेप है, आपको उन्हें फॉलो करके आप अपने फ़ोन में अपने डायल पैड टूल्स को इनेबल कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो की जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने के लिए गाइस सबसे पहले हमें अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद गाइस आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड, तो हमें साउंड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो हमें नीचे आना है, तो नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है सबसे पहले डायल पैड टूल्स। तो गाइस हम अपने फ़ोन में अपने डायल पैड टूल्स को ऑन करना चाहते हैं, तो हमारे ये जो ऑप्शन है डायल पैड टूल्स, तो इस ऑप्शन को हम ऑन कर देंगे। तो गाइस इस तरीके से आप अपने फ़ोन में अपने डायल पैड टूल्स को ऑन कर सकते हैं। तो गाइस आइए गाइस आपको चेक करा देते हैं जो हमने डायल पैड टूल्स लगाई वो लगी या नहीं। तो गाइस देखिए इस तरीके से हमारी जो डायल पैड टूल्स है वो लग चुकी है। तो गाइस इस तरीके से आप भी अपने फ़ोन में अपने डायल पैड टूल्स को इनेबल कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।